इस वीडियो में हम आपको ये दिखाएंगे कि मोटर में क्या क्या पार्ट्स होते हैं। अब बेसिकली मोटर तो हमारे सामने रखी हुई है, जो ये है। अब इसमें एक बैक पैनल, एक बीच मिडिल कवर, एक पिन। पिन कहाँ से? इसके अंदर के कनेक्शन से। अब इसके बैक पैनल को हम खोल के ये दिखाएंगे कि इसका बैक पैनल के बाद इसके अंदर क्या चीज़ होती है। देखिए, बैक पैनल को हम खोल देंगे और इसमें ये होती है मिडल में जो कॉपर वायर से बाइंडेड होती है, मेटल की या स्टील। अब इसमें जो पार्ट्स होते हैं, इसके बीच में ये है कॉइल्स, और बाहर आपको दिख ही रहा है ये पूरा स्टील का है। और ये दो कॉपर वायर यहाँ पे इसके इसमें कनेक्टेड है। यहाँ पे छोटा सा आपको आयरन पार्ट दिख रहा है इसमें। तो अब इस कवर में दो मैग्नेट्स हैं जो कॉर्नर में है, ये इसके बीच में स्टक हो जाता है और इस होल से इसका दूसरा जो पैनल होता है, इसका ये जो लास्ट में एंड है, ये निकलता है, जो ये हमें रॉड दिखती है छोटी सी। तो अब इसको हम दोबारा लगाएंगे। ये इसमें जाने में थोड़ी प्रॉब्लम करती है, तो हम इसको डायरेक्ट इसको कवर अप करते हैं। एंड भूलिएगा नहीं, सब्सक्राइब, लाइक, शेयर एंड कमेंट।